कोटा जंक्शन का कोड KOTA है। यह पश्चिम मध्य रेलवे नेटवर्क पर प्रमुख रेलवे जंक्शन है जो राजस्थान के कोटा में कार्य करता है। यह पश्चिमी मध्य रेलवे क्षेत्र के कोटा रेलवे मंडल का मुख्यालय है। इस स्टेशन के प्लेटफॉर्म 6 और पटरियां 11 है। यह रेलवे स्टेशन कोटा डिवीजन के अंतर्गत आता है।